अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो अभी मैं उठा हूँ तो मैंने सोचा पहले मैं आपको सुबह सुबह पहलगाम की खूबसूरती दिखाऊंगा और उसके बाद मौसम भी देखेंगे, मौसम कैसा है बाहर। मैं बाहर जाता हूँ, मैं बाहर का नज़ारा आपको दिखाऊंगा। ये मैं आ गया टेंट से बाहर। तो सुबह सुबह पहलगाम की खूबसूरती देखिए। मॉर्निंग टाइम में मौसम एकदम आज सही है क्योंकि रात के टाइम में बारिश पड़ी थी। दोस्त लोग तो अभी सोए हैं, मैं आपको दिखा दूं। मैं अंदर जाऊंगा, ये तो अभी सोए है। ये देखिए आप, ये तो मस्त होके सो रहे हैं। तो अभी इनको जगाएं क्योंकि बेताब वैली की तरफ जाना है हमको। तो आप तैयारी कीजिए क्योंकि हमें बेताब वैली की तरफ जाना है। आप ये सामान पूरा पैक करना। गुड मॉर्निंग सर। वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हो? बस बढ़िया। तो मेरी टीम तैयार हो चुकी है इस काम में। अब थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें। वीडियो को पूरा देखिए आप। भाई साहब चाय लेके आ रहे हैं। तो ये यहाँ पे होटल वाला है। इस शहर में जो है चाय बेचता है, लेप्टन चाय। सुबह सुबह पहलगाम में बहुत ही मज़ा है। पहलगाम का मौसम देखे तो एकदम सही है। तो पहले हम फ्रेश होके आते हैं। बहुत ठंड है, ये पानी आज इस जून के मौसम में ये ऐसा है, तो विंटर के मौसम में बहुत ज़्यादा होगा। तो हमारी तैयारी हो चुकी है, अब हम सीधे निकलते हैं बेताब वैली की तरफ। आज पूरा बेताब वैली कवर करेंगे हम। वीडियो में मज़ा आए तो शेयर लाइक ज़रूर करना। तैयारियां हो चुकी है। गाइस हेलो। तो अब हम जा रहे हैं बेताब वैली की तरफ। वहां पहुंचने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तब तक बने रहिए आप हमारे साथ अगले एपिसोड में।